कविता। मेरी जिंदगी जीने का मकसद कदम कदम पर लड़खड़ाते हुए अस्फुट कंठों से निकले। ओह कविता कविता कविता। मेरे चारों तरफ कविता, ख्यालों के दूर दूर कोने तक कविता। कवि का पता नहीं, कवि कहाँ हो तुम? उठो, प्रकृति के अंतस्थल से कविता तुझे बुला रही है। देर नहीं करो, चलो जल्दी चलो। देखते हो ये उमड़ती हुई कलियां अपने दामन में तेरा ख्वाब सजाए बैठी है। न जाने तुम कब आओगे, कब जागोगे और मेरे पंख लग जाएंगे। अब देखो न कैसी दीवानगी है। तेरी झूठी आहट पे पंख फड़फड़ाने लगते हैं। नील गगन नहीं समझे, खुले चमन में उड़ने को मन करता है, लेकिन अफसोस मैं उड़ नहीं पाती। पर ये मत समझना कि मैं नहीं उड़ती, मेरा मन तो उड़ जाता है। उस शून्य की ओर नहीं देखो, अपने कोमल भावों को जगाओ। वहाँ तुम्हें कोई न मिलेगा, तुम किसी के नहीं रह जाओगे। अपने आप को संभालो, अपने मन को विचलित होने से बचा लो। वहाँ पंखों की फड़फड़ाहट नहीं सुन सकोगे, किसी की तरफ नहीं देख सकोगे। नहीं उठोगे, कोई बात नहीं। तुम भी कितने निष्ठुर हो कवि। क्या तुम्हें सिर्फ वासनामयी आंखें ही दिखाई देती हैं? इसमें छिपी चाहत, एक दर्द। उफ, तुम्हें मैं कैसे समझाऊं, क्या समझाऊं? पर इतना समझ लो कवि, ये जिंदगी तुम्हारी नहीं है, इस पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं। विधाता की इस सुंदर रचना को छोड़ो। मैं तुम्हें क्यों कहूँ, लेकिन क्यों न कहूँ? क्या तुझ पर मेरा कोई अधिकार नहीं? जो तुम चाहते हो वह संभव नहीं। मैं ऐसा नहीं होने दूंगी। तिमिर के गहनता से बाहर निकलो। तुम्हें कण-कण को आलोकित करना है। अपने मन को आलोकित करो। सौंदर्य पटल पर तुम्हारी कविता मूक नहीं रहेगी। अपने अनुभूतियों को समेटे वह बोलेगी। कल्पना के इस छोर पर जहाँ सारी सीमाएं टूट जाती हैं, वहाँ पर तुम्हारी कविता जीवन संगीत सुनाएगी। तुम्हारा सपना भी तो यही था। तुम्हारे सपना को ही मैं अपना कहती हूँ। मेरे पास कुछ भी नहीं। अपनी कविता की इतनी बात भी नहीं मानोगे? रस माधुर्य की खोज में हमें और न भटकाओ। चेतन और अचेतन के अंतरा को समझाने की कोशिश मत करो। चंदा की पहली किरण में यौवन का श्रृंगार तूने ही तो देखा था। झुरमुट से छन छन कर आती चांदनी शर्माने लगी थी। क्यों कवि क्यों? तुम तो बहुत कुछ देखते हो, क्या इसमें तुम्हें कुछ नजर नहीं आया? मैं संसार की प्राणी हूँ। झूठ क्या है, सच क्या है, मैं नहीं जानती, पर उस सच को निभाना चाहती हूँ जो यहाँ की रीत बन चुकी है।
तुम्हारे कल्पना के आलोक में मैं अपनी तस्वीर खोज रही हूँ। मुझे देखने दो, पहचानने दो। तुम्हारे सोच में ढली मेरी तस्वीर कैसी है। हमारे बीच जो बंधन है, इसके शाश्वत सत्य को पहचानो। इसके सुखद अनुभूतियों को समेटो। कविता, हाँ, मुझे समझने की कोशिश करो। क्या समझने की कोशिश करूं? तुम्हारी करवाहट से भरी बातें, उल जलूल हरकतें। तुम अपने मकसद को खुद नहीं जानते हो तो मैं क्या जानूं? भावना में बहकर आदमी सही निर्णय नहीं ले पाता है। भावना और मैं, पहले भावना में बहा करती थी, अब नहीं। मेरी भावनाओं को तो तूने कुचल डाला। होश में आओ कविता, तुम्हारे पास वक्त है। अपने फैसले पर विचार करो, सही गलत को पहचानो। कितनी आसानी से तुम कह गए कि विचार करो, सही गलत को पहचानो, तुम्हारे पास वक्त है। इतना कहने में तुम्हें क्या लगा? कुछ भी तो नहीं। अरे तुम क्या जानो कभी, तुम्हारी अंतर चेतना तो मर चुकी है। तुम्हें याद होगा कि नहीं? नहीं, याद को कौन कहे, तुम्हें तो आभास भी नहीं हुआ होगा। मेरे वर्षों के सजाए अरमान जब पल भर में ही दम तोड़ गए, तो यही वक्त मुझे सिसकने का भी मौका नहीं दिया। आंखों में आंसू लहराए जरूर थे, लेकिन कोई देख नहीं पाया। वो आंसू टपक नहीं सके। जानते हो क्यों? क्योंकि बहारों को सपना सजाना था। मेरे मुस्कुराहट पे कोयल को कूकना था। नग्न डंठल पे पत्तियां, फूल, हरियाली। भंवरे की गुनगुनाहट पे कलियों को खिलना था, जो ये नहीं जानती कि खिलने का मूल्य उसे किस रूप में और कहाँ चुकाना है। रंग बिरंगे परिधानों में वह सजी होती है और भंवरे उसके चारों तरफ मंडराते रहते हैं। तितलियां उसकी अगवानी करने को तत्पर रहती है। कामदेव अपनी माया का जाल चारों तरफ बिछा देते हैं। कण कण में मदहोशी छाई रहती है। खुशियों के इस माहौल में एकांत में एक पल कुछ सोचने का अवसर नहीं पाती। उसके तन मन में कोई आग लगाता रहता है और वह लाचार हो जाती है। और मालूम है कभी, चारों तरफ की रंगीनियों के बीच वो वर्षों के सजाए ख्वाबों के सच होने का सपना देखती है, पर उसे पता नहीं कि खिलने से पहले ही उसे किसी पाषाण हृदय भगवान के चरणों में अर्पित कर दिया जाएगा। कहते कहते कविता चुप हो गई। उसके साथ ही सारा वातावरण शांत हो गया। चारों तरफ खामोशी। पत्ता भी हिलने से इनकार कर दिया। थोड़ा सा भी शोर नहीं। गेंदे का पेड़ आंगन के बगीचों में अपने लंबाई का एहसास कराता हुआ। ऐसे सभी फूलों को कविता के स्पर्श का सुख प्राप्त होता है, पर गेंदे का फूल कविता का मुख चूमने और उसके जुल्फों से खेलने की अपनी इच्छा का संवरण नहीं कर सका, और इसी चाहत में वह अपनी लंबाई कविता की लंबाई के बराबर कर ली। हरी हरी छोटी छोटी घनी पत्तियों के बीच फूल खिले हुए हैं। कविता चुप ही नहीं हुई,
बल्कि अपने चेहरे को इन्हीं फूलों और पत्तियों के मध्य छुपा ले। खुशी हमेशा मिली हुई चीज़ों में ही तलाश करनी चाहिए। अगर हम इधर उधर भटकेंगे तो दुख के सिवा हमें कुछ नहीं मिलेगा। कविता। मेरी तरफ से तुम्हें कोई रोक नहीं। तुम अपना फैसला लेने के लिए स्वतंत्र हो। मैं किसी की खुशियों का गला घोंटना नहीं चाहता। हर संभव मैं तुम्हारी सहायता करूँगा। कविता। मैं तो कहते हुए कविता के कंधे पर हाथ रख दिया। शायद तुम सच कहते हो कवि। कहीं पर पढ़ी थी, When we have not what we like, we must like what we have. उस समय तो इसका मतलब समझ में नहीं आया, लेकिन अब आ रहा है। अब आ रहा है कभी, आ रहा है, अब आ रहा है। कहते कहते कविता बाहों के घेरे में रो पड़ी। सभी मौन थे। आंखों के आंसू कवि के कंधे और बाजू भिगो रहे थे। बाहों में घिरे कविता कवि के हृदय को पिघलाने की कोशिश कर रही थी।